हेलो एवरीवन। आज हम जानेंगे ऑपरेशनल एम्पलीफायर के बारे में कि ये क्या होता है। सो लेट्स स्टार्ट। ऑपरेशनल एम्पलीफायर, इसे हम ओप एम्प भी कहते हैं, ठीक है, ओप एम्प शॉर्ट फॉर्म में। ये एक इंटीग्रेटेड सर्किट है। ओके, इंटीग्रेटेड सर्किट क्या होता है? जिसमें कि बहुत सारे कंपोनेंट्स लगे हों, ठीक है, एक साथ इंटीग्रेट यानी कि मिलाकर बनाए हुए हो, इसे हम इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। और डीपली हम आगे जानेंगे, ठीक है। इसे पढ़ते हैं। विच कैन बी यूज टू परफॉर्म वेरियस लीनियर एंड नॉन लीनियर एंड मैथमेटिकल ऑपरेशंस। लीनियर, नॉन लीनियर यानी कि लीनियर जो एक दूसरे के अकॉर्डिंग बढ़ता हो, ठीक है, प्रोपोर्शनल हो। नॉन लीनियर इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ओके। और मैथमेटिकल ऑपरेशंस जैसे कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, ये सब। नेक्स्ट, ओप एम्प एक डायरेक्ट कपल्ड हाई गेन एम्पलीफायर है, ओके। और ये बोथ एसी और डीसी सिग्नल के थ्रू काम करता है। डायरेक्ट कपल का मतलब क्या हुआ? ये जो मैंने डायरेक्ट कपल लिखा है यहाँ, इसका मतलब क्या हुआ? डायरेक्ट कपल्ड एम्पलीफायर और डीसी एम्पलीफायर इज अ टाइप ऑफ एम्पलीफायर इन विच द आउटपुट ऑफ वन स्टेज ऑफ द एम्पलीफायर इज कपल्ड टू द इनपुट ऑफ द नेक्स्ट स्टेज। यानी कि उसका जो आउटपुट रहेगा वो इनपुट के साथ मिलाया हुआ रहेगा, कपल्ड रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, वेट, अब देखिए ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता क्या है, ये जानेंगे हम। ये एक वोल्टेज एम्पलीफाइंग डिवाइस है। एम्पलीफाइंग का मतलब क्या होता है? किसी भी वीक सिग्नल को स्ट्रेंथन देना, ठीक है, स्ट्रेंथ बना, उसमें स्ट्रेंथ डालना, ठीक है। और कोई सा भी छोटा सिग्नल हो उसे बड़ा करना, जैसे कि मान लीजिए स्पीकर में हम बोलते धीरे से हैं बट आवाज जोर से आती है, तो ये सब एम्पलीफायर का है कमाल, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम ऑपरेशन एम्पलीफायर के बारे में जानेंगे, ठीक है। ये एक वोल्टेज एम्पलीफाइंग डिवाइस है विच इज डिजाइंड टू बी यूज्ड विद कंपोनेंट्स लाइक कैपेसिटर्स एंड रेजिस्टर्स, ठीक है। ये डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स है बिटवीन इट्स इनपुट एंड आउटपुट टर्मिनल्स, okay. These are linear devices that are ideal for DC amplifications and are used often in signal conditioning, filtering or other mathematical operations, add, subtract, integration, differentiation। तो ये सारी वर्किंग है जो मैंने आपको आगे बताई, ठीक है। ये ऑपरेशन एम्पलीफायर का जो वर्किंग है ये सब मैंने बताया आपको। अब आगे जानते हैं। ये एक ओप एम्प का सिंबल है, ठीक है, जहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक पे इन्वर्टिंग इनपुट है, नंबर 3 पे नॉन इन्वर्टिंग, 7 पे पॉजिटिव वोल्टेज, यहाँ पे नेगेटिव वोल्टेज, ये बायस्ड वोल्टेज बोलते हैं इसे, ओके। और ये आउटपुट है, ठीक है। मेनली ओप एम्प में एक फीडबैक लगता है, वो हम आगे जानेंगे। उसमें मेनली इन्वर्टिंग, नॉन इन्वर्टिंग करके ऐसा अलग अलग है, तो उसे हम आगे जानेंगे। फिलहाल के लिए, अभी के लिए आप ये समझिए कि मतलब ये एक सिंबल है ओप एम्प का, ओके। अब नेक्स्ट जानते हैं। ये तो मैंने गेन, हाँ चलिए गेन बता देती हूँ। किसी भी ऐसे डिवाइस का एक गेन होता है, गेन फैक्टर होता है, ठीक है। देखिए जैसे कि ये एम्पलीफिकेशन स्टेज है, इनपुट सिग्नल जा रहा है, यहाँ पे लार्जर आउटपुट सिग्नल आ रहा है, ओके। यहाँ पे इनपुट हमने दिया, यहाँ पे वी आउट, करंट जा रहा है आई आउट, ओके। गेन क्या होता है? आउटपुट अपॉन इनपुट, कितना वो पावर डिलीवर कर रहा है आउटपुट स्टेज पे, ये हमारा गेन होता है, ओके। अब इसका यूज हम जानेंगे आगे कैसे ओप एम्प में होता है। ये देखिए, ये एक नॉर्मल ओप एम्प है जहां पे मैंने V1 V2 सप्लाई दिया है, ओके, प्लस माइनस। तो ये इसका जो आउटपुट होगा वो क्या होगा? V out is equals to A. A is what? Gain of this op amp. गेन इंटू V1 माइनस V2। आपका जो आउटपुट आता है वो डिफरेंशियल आउटपुट, यानी कि ये जो है यहाँ पे V डिफरेंस, V1 और V2 का डिफरेंस आएगा। क्यों? क्योंकि एक प्लस है एक माइनस है, ठीक है, इसलिए V1 माइनस V2 ये आपका आउटपुट रहेगा। अब इसी तरीके से और एक डायग्राम देखते हैं। देखिए ये प्लस है, ये माइनस है। मैंने क्या किया है यहाँ पे, ये इन्वर्टिंग साइड को ग्राउंड कर दिया है। मैंने एक ही जगह सिर्फ इनपुट दिया है, ठीक है। आप देख सकते हैं मैंने कितना छोटा इनपुट दिया है और यहाँ पे आउटपुट पे जाके कितना बड़ा हुआ है ये, तो ये एम्पलीफाई हुआ है, ओके। अब इसका जो आउटपुट है ये क्या रहेगा? गेन इंटू V1। क्यों? क्योंकि मैंने सिर्फ V1 पे इनपुट दिया है, ओके। और इसे हम ओपन लूप गेन कहते हैं A को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने यहाँ फीडबैक नहीं दिया है। Until and unless you have not given the feedback, the gain will be called as open loop gain। और इसका जो आउटपुट रहता है
आउटपुट का फेज वो सेम एज इनपुट रहेगा. ओके, फेज ऑफ द आउटपुट वोल्टेज विल बी सेम एज द इनपुट वोल्टेज. ओके, डन. अब नेक्स्ट देखते हैं. जिस तरीके से मैंने यहाँ पे नेगेटिव को ग्राउंड किया था, सेम एज दिस ओनली मैं यहाँ पे पॉजिटिव को ग्राउंड करूंगी. जब मैं पॉजिटिव को ग्राउंड कर रही हूँ तब मुझे क्या मिल रहा है आउटपुट में? -AVT. क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैंने V2 यहाँ पे मैंने सिग्नल इनपुट दिया है. ओके, और क्योंकि ये इन्वर्टिंग है तो हम जो भी इनपुट देंगे उसके ठीक इन्वर्ट हमारा आउटपुट आएगा. ठीक है, दैट विल बी इन्वर्टेड बाय 180 डिग्री. नेक्स्ट देखिए, अब जब हम इन दोनों में एक सिग्नल दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे V डिफरेंस, ठीक है, V डिफरेंस यानी कि ये V1 V2 इज इक्वल टू VD. V डिफरेंस दे रहे हैं तो हमारा आउटपुट क्या होगा? AVD. ओके, और नॉर्मली अगर हम देखें तो एक ओपैम्प का विदाउट फीडबैक, एक आइडियल ओपैम्प का गेन कितना होता है? 10 to the power 5 to 10 to the power 6. इसी तरीके से अगर इनपुट पे 1 मिली वोल्ट दे रहे हो तो आउटपुट पे आपका कितना आएगा? 1 मिली वोल्ट इंटू 10 to the power 5. मैं लीस्ट लेके चल रही हूँ 10 to the power 5. ओके, सो हमारा वोल्टेज कितना मिलेगा हमको आउटपुट में? 100 वोल्ट्स. ठीक है, मान लीजिए कि आपने यहाँ पे 1 वोल्ट दे दिया है. ठीक है, 1 वोल्ट दिया है इनपुट में, तो आपको यहाँ पे कितना मिलेगा? 10 to the power 5 volts, है ना, विच इज इम्पॉसिबल इन अ केस ऑफ एन आइडियल ओपैम्प. ठीक है, अगर आप यहाँ पे 1 वोल्ट इनपुट दे रहे हैं और आपको यहाँ आउटपुट पे कितना 10 to the power 5 वोल्ट्स मिलेगा. ओके, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये जो बायस्ड वोल्टेज है इनमें लिमिटेड रहते हैं. ओके, ये आइडियल केस में बता रही हूँ मैं. ओके, नेक्स्ट. अब ये देखिए, ये हमारा क्या है? ये ओपैम्प का एक ग्राफ है जिसके थ्रू हम जानेंगे, वोल्टेज ग्राफ है जिसके थ्रू हम जानेंगे कि कैसे, क्यों ये बायस्ड रहता है इतने तक. मैंने जो सेकंड आपको केस बताया था जिसमें 10 to the power 5 वोल्ट्स आ रहे हैं, वो इम्पॉसिबल क्यों है? क्योंकि इट हैज़ गॉट सम थ्रेशोल्ड वोल्टेज. ये आपका थ्रेशोल्ड वोल्टेज है. ठीक है, मान लीजिए आपने यहाँ पे कुछ वोल्ट दिया तो आपको यहाँ पे आउटपुट मिलेगा. ठीक है, 1 मिली वोल्ट दिया तो आपको यहाँ पे आउटपुट मिलेगा, कुछ इससे ज़्यादा दिया तो यहाँ पे आउटपुट मिलेगा, इस तरीके से. ठीक है, बट एक स्टेज आएगा कि इस चीज़ को क्रॉस नहीं करेगा, वो यहाँ तक सीमित रह जाएगा. तो इसको क्या बोलते हैं? थ्रेशोल्ड वोल्टेज. एंड दिस केस इज सिमिलर विद द नेगेटिव साइड. ओके, पॉजिटिव साइड के लिए भी पॉजिटिव साइड के लिए जो मैंने कहा वो नेगेटिव साइड के लिए भी लागू होता है. ठीक है, सो दैट्स ऑल. आपको अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक यू.